अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम करता हूं अपने यूट्यूब चैनल एंड फेसबुक पेज पर। आज की इस वीडियो में हम रिव्यू करेंगे हाइड्रालिन सिरप। तो हाइड्रालिन सिरप पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है, बड़ा इफेक्टिव रिजल्ट है। तो इसके बारे में हम लोग जानेंगे, इसके फ़ायदे क्या हैं, क्या क्या नुकसानात हैं, तरीका इस्तेमाल क्या है, किन किन तकालीफ में इस्तेमाल किया जाता है। इस वीडियो में आपको बताऊंगा। सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल हुसैन फार्मासिस्ट को सब्सक्राइब कर दें और साथ में लगे बेल आइकॉन को भी ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। अब आते हैं अपने टॉपिक की तरफ। सबसे पहले बात की जाए तो हाइड्रालिन सिरप को सर्ल कंपनी बना रही है। कीमत इसकी 139 रुपीज है। इसमें फार्मूलेशन कौन सी शामिल है? तो इसमें सबसे पहले अमाइनोफाइलिन, इसके बाद डाइफिन हाइड्रामीन, इसके बाद अमोनियम क्लोराइड और आखिर में मिंथोल इसमें शामिल है। ये चार चीजें आपको क्या फायदे देती हैं और किन किन तकालीफ में आपको रिलीफ फराहम कर सकती हैं। तो सबसे पहले अमाइनोफाइलिन दरअसल एक ब्रोंकोडाइलेटर है। ब्रोंकोडाइलेटर का काम होता है सांस की नालियों को खोलना, यानी कि अगर आपको किसी वजह से सांस की नालियों में तंगी हो जाती है, स्वेलिंग हो जाती है, तो इस सूरत में आपको इस सांस की नालियों को खोल के इसकी तंगी को दूर करके आपको सांस लेने में आसानी फराहम करता है। उसके बाद डाइफिन हाइड्रामीन बेसिकली एक एंटी एलर्जी या एंटी हिस्टामिन। ये नज़ला ज़ुकाम, छींके आना, आंखों से पानी बहना, नाक से पानी